अर्चनास वेज पाकशाला में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। लॉलीपॉप, जी हाँ, बच्चों को लॉलीपॉप तो बहुत ज़्यादा पसंद है। अक्सर बच्चे बाज़ार जाते हैं, लॉलीपॉप देखते हैं तो ज़रूर वो जिद करते हैं खाने की। तो चलिए आज हम कुछ हेल्दी सा लॉलीपॉप बनाते हैं जो बच्चों के साथ साथ बड़े भी बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो आज मैं जिंजर की लॉलीपॉप बनाऊँगी। साथ में ही मैंने ऑरेंज, मैंगो और आंवले की भी लॉलीपॉप बनाई है, लेकिन रेसिपी मैं आज जिंजर की ही बता रही हूँ। तो मैंने जिंजर ले ली है और इसको अच्छी तरह से धोकर इसके छिलके उतार लिए, क्योंकि ये छिलके हम चाय में यूज़ कर लेंगे, फेंकेंगे नहीं। तो छिलके उतार के हमें जिंजर को अच्छी तरह से कस लेना है। या तो कस ही लेंगे और या फिर इसको हम मिक्सी में भी पीस सकते हैं। वैसे कसने से ज़्यादा फ़ायदा है। आंवला भी हमने कस लिया है, लेकिन रेसिपी तो आज मैं जिंजर की ही बता रही हूँ। तो इस तरीके से हम कस लेंगे, कसना ज़्यादा अच्छा रहता है। अब हम पतले से कपड़े में इसको रखेंगे और निचोड़ लेंगे अच्छी तरह से, ताकि जिंजर का अच्छा रस निकले। हमने इसीलिए इसको कसा था, मिक्सी में नहीं पीसा है। तो इसको अच्छी तरह से घुमा के निचोड़ देंगे ताकि जिंजर का पूरा रस निकल जाए। और ये जो जिंजर बची है इसको आप किसी सब्जी में डाल सकते हैं, चाय में डाल सकते हैं, फेंकना नहीं है, यूज़ हो जाएगी। अब इसको छोटे से कांच के बाउल में मैं डाल के रखूँगी और इसको बिल्कुल हिलाना नहीं है। 15-20 मिनट तक इसको ऐसे ही रख देना है। ठीक इसी तरह से हमें आंवले का, मैंगो का और भी यदि किसी की कैंडी बनानी है तो यही प्रोसीजर है। पतले से कपड़े से इसको छान लेना है और इस तरीके से उसको रख देना है। कुछ ही देर में ऊपर एकदम पानी आ जाता है और जो सत होता है वो नीचे बैठ जाता है। तो मैंने मैंगो की भी बनाई है, आंवले की भी बनाई है और जिंजर की भी बनाई है। तो बस थोड़ी देर के लिए इसको हम रख देंगे। तो कुछ ही देर में हम देखेंगे कि ये नीचे है ना, एक मोटा मोटा सा लेयर दिखेगा आपको। तो ये जो लेयर है ये हमें लॉलीपॉप में यूज़ नहीं करना है, हमें सिर्फ ऊपर का पानी ही यूज़ करना है। तो लॉलीपॉप में हेल्दी बनाने के लिए हमने कुछ मसाले लिए हैं, जीरा, अजवाइन, सेंधा नमक और काला नमक। इसको भी हमें एकदम बारीक वाली छलनी से छानना है। या तो कपड़े से छान लीजिए या फिर मेरे पास तो ये एकदम बारीक वाली छलनी थी तो इससे मैंने छान लिया है। मोटा बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, एकदम महीन सा पाउडर जैसा मिलना चाहिए। तो तीनों को हमने सेंधा नमक, काला नमक, अजवाइन का पाउडर और जीरा का पाउडर ये हमने छान लिया। और ये लॉलीपॉप की स्टिक ली है। प्लास्टिक की स्टिक बिल्कुल मत लेना, क्योंकि क्या होता है जब बच्चे लॉलीपॉप खाते हैं ना तो प्लास्टिक भी साथ में चबा लेते हैं। अब हमने एक बर्तन को गैस पे रखा है, उसमें हमने शुगर डाली है। एक बाउल हमने शुगर डाल दी है भर के और मध्य आंच पर धीरे धीरे इस तरीके से हमने हिलाना है। आंच को तेज़ बिल्कुल नहीं करनी है, यदि आंच तेज़ करेंगे तो शक्कर जल जाएगी और लॉलीपॉप एकदम बिगड़ जाएगी, अच्छी नहीं बनेगी। तो बस मध्य आंच पर हमें इस तरीके से इसको हिलाना है। जब शक्कर पूरी तरह से अच्छी मेल्ट हो जाएगी तो जिंजर का ऊपर का जो पानी है वो हमें डाल देना है इसमें। तो 2 चम्मच ऊपर का पानी ही डाला है। और अब हम जो मसाले हैं, काला नमक, सेंधा नमक, जीरा पाउडर, अजवाइन पाउडर, ये सब इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से हिलाएंगे। और साथ में ही हम ठंडा पानी रखेंगे और पानी के अंदर इसकी बूंद हम डालेंगे। और देखिए आवाज़ आई ना, तो इस तरीके की आवाज़ आनी चाहिए। तो ये परफेक्ट बन गई है। अब हमारे पास ये मोल्ड था सिलिकॉन का, तो इसके अंदर हम इसको जमा देंगे, डाल देंगे। मोल्ड नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बटर पेपर के ऊपर डाल सकते हैं। बटर पेपर भी नहीं है तो भी कोई बात नहीं, किचन का जो प्लेटफॉर्म होता है उसके ऊपर भी आप डाल सकते हैं। और ये स्टिक को इसमें लगा देना है। तो मेरे पास मोल्ड था तो मोल्ड के अंदर मैंने रख दिया है। अब यदि मोल्ड नहीं है तो किचन प्लेटफॉर्म पे इस तरीके से टपका दीजिए, गोल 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 टपका दीजिए और जो लॉलीपॉप की जो स्टिक है वो इसमें लगा दे, एक एक करके सब में ऐसे लगा देना। और थोड़ी ही देर में ये पूरा सूख जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब इसको धीरे से हम निकालेंगे। तो ये एक साइड से बन गया है। अब हमें गोल लॉलीपॉप बनाना है तो हमें फिर से सेम शक्कर को मेल्ट करना है, वही प्रोसीजर बिल्कुल करना है
और इस मोल्ड के अंदर सबको डाल देना है। और ये जो लॉलीपॉप है इसको हम इसके ऊपर रख देंगे, यानी वो तैयार वाली लॉलीपॉप है उसको हम दूसरी वाली के ऊपर रखेंगे ताकि गोल लॉलीपॉप हमें मिल जाएगी। और जो हमने प्लेटफॉर्म पे रखे थे वो धीरे से चाकू से हम हिलाएंगे और देखिए कितने आराम से निकल गई है ये, और परफेक्ट लॉलीपॉप बनी है। बच्चे तो इसको देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। और मेरे पास तो मैंने 5 बनाई थी, 2 तो एकदम खा ली बच्चों ने तुरंत ही, और कुछ मैंने गोल डिज़ाइन वाला सिलिकॉन का मोल्ड था मेरे पास में, तो उसमें भी मैंने डाल दी। तो कुछ डिज़ाइन वाली कैंडी बन गई है, गोलियां टाइप बन गई है। और ये लॉलीपॉप, अब इसको मैंने एल्युमिनियम फॉइल में लपेट दिया है। यदि कलरफुल जिलेटिन पेपर है तो जिलेटिन पेपर में लपेटेंगे तो बिल्कुल बाजार जैसी लगेगी। आप भी ज़रूर बनाइए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में। तब तक अपना खूब खूब ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। थैंक यू।